जजमेंट से चलाना पड़ रहा है वो। एक्चुअली नहीं चलाना चाहिए इसकी गाड़ी। हाँ नहीं चलाना, फिर भी ये लोग रिस्क से चला रहे हैं। ये रिस्क से चला रहे हैं लोग। खतरा हो सकता है। हाँ बैटरी दिख ही नहीं रहे। गणपति बप्पा मोरया। अभी तक दादा तो नहीं पूछते। बाकी लोग क्या धक्का विक्कम नहीं देते। सही बात है, सही बात है। इसके चक्कर में अपना गाड़ी में विस्तार देते हैं। अभी दिखा पलटी।